बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू आवर चैनल मिसेस खान का किचन। आइए दोस्तों, आज हम बनाएंगे जिंजर कैंडी रेसिपी। होममेड जिंजर कैंडी रेसिपी आज हम आपको बताएंगे, यानी कि अदरक की कैंडी किस तरह से घर पर बनाया जाता है वो आज हम आपको बताएंगे। ये सर्दी और खांसी के लिए बहुत ही आराम पहुंचाती है कैंडी। विंटर सीज़न शुरू हो गया है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर मेजरिंग ले लेंगे। हमने यहाँ पर सेटिंग कर लिया है 0। हमने यहाँ पर अदरक लिया है 240 ग्राम फ्रेश अदरक। अदरक को हमने पहले वॉश कर छिल कर ले लिया है। और शक्कर लेंगे हम 240 ग्राम। दोनों क्वांटिटी सेम रहेंगी। इस तरह से हमने यहाँ पर अदरक को सबसे पहले धोकर वॉश कर अच्छी तरह से सुखाकर छिलकर ले लिया है। इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे स्लाइस में। आप चाहे तो लंबे बड़े खड़ी अदरक में या इस तरह से आपकी मर्ज़ी से, आपकी चॉइस से आप इसे कट कर सकते हैं। अदरक हमारी ज़्यादा जूसी नहीं होना चाहिए, बस फ्रेश अच्छी अदरक होनी चाहिए। अदरक का सीज़न चल रहा है, आप भी ये ज़रूर बनाएं। सर्दी खांसी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और खाना हज़म करने के लिए भी, डाइजेशन के लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद कैंडी है। सर्दी के सीज़न में अदरक का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। डेली 1 या 2 कैंडी ये आप ले सकते हैं। बनाकर स्टोर कर आप रख सकते हैं। ये कैंडी को हम 6 मंथ तक स्टोर कर एयरटाइट कंटेनर में यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार सी ये जिंजर कैंडी बनती है। दोस्तों, हमने यहाँ पर जिंजर के स्लाइस कर लिया है इस तरह से। अभी हम इसे बॉईल करते हैं। बॉईल करने के लिए हमने यहाँ पर एक पैन लिया है, इसमें 1 कप पानी डाल लेंगे। अभी हमने जो अदरक के स्लाइस को कट किया है वो हम इस बॉयल पानी में डालकर बॉईल कर लेंगे। अभी हम इसे पका लेंगे, कम से कम मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर बीच बीच में हम हिलाते भी रहेंगे। इस तरह से हम इसे, अदरक हमारी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जानी चाहिए, तब तक हम इसे पकाएंगे। फर्स्ट हम 5 मिनट तक हाई से मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। 5 मिनट के बाद हम इसे एकदम लो कर इसे 15 मिनट तक लो फ्लेम पर पका लेंगे। कवर करेंगे, बीच बीच में हम इसे हिलाते भी रहेंगे, चेक करते रहेंगे। इस तरह से हम हिलाते भी रहेंगे। लो फ्लेम पर कवर कर हम इसे पकाएंगे। लो फ्लेम पर अदरक जल्दी गल जाती है। बीच बीच में हम हिलाते भी रहेंगे, चेक करते रहेंगे। पानी ज़्यादा कम तो ना हो, बस हमें इस तरह 1 कप पानी में ही इसे गलाना है। जब हमारी अदरक गल जाएंगी तो हम इसे फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे 15 मिनट के बाद। अभी हम इसे बॉईल किए हुए अदरक को छान लेंगे छन्नी की मदद से। इस तरह से हमारी अदरक गल कर रेडी हो चुकी है। इसका जो पानी, अदरक का पानी है, नीचे बॉल में आ जाएगा। वो अदरक के पानी को हम यूज़ करेंगे शुगर सिरप बनाने के लिए। जो अदरक का पानी था वो हम इसमें ऐड कर देंगे शुगर सिरप बनाने के लिए। हमें ये पानी, अदरक के पानी से हमें अच्छा अदरक का फ्लेवर मिलता है शुगर सिरप में। 240 ग्राम हम इसमें शुगर ऐड कर लेंगे। अभी हम इसे हिलाएंगे तब तक जब तक ये अदरक अच्छी तरह से घुल ना जाए। बीच बीच में हम हिलाते रहेंगे। अदरक को, शक्कर को हम घुला लेंगे इस तरह से। शक्कर हमारी अच्छी तरह से घुल चुकी है पानी में। अभी हम इसमें
जो बॉईल किए हुए अदरक के स्लाइस है वो हम शुगर सिरप में डाल देंगे। अभी हम इसे पका लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। तब तक पकाएंगे जब तक हमारा शुगर सिरप जो है अच्छा गाढ़ा ना हो जाए इसकी कंसिस्टेंसी। बीच बीच में हम इसे हिलाते भी रहेंगे साथ में। शुगर सिरप को हमें अच्छी तरह से जिंजर में डालकर पका लेना है। सिरप हमारा अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाना चाहिए। अभी हमने यहाँ पर 2 हरी इलायची लिया है, इसे इस तरह से हम छिल करके डाल लेंगे। कैंडी में इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अभी हम इसे मिला लेंगे इस तरह से। इसके ऊपर जो ये झाग दिख रही है इसे हम निकाल कर फेंक देंगे। ये जो शुगर सिरप की जो छाछ है उसे हम निकाल लेंगे, इस तरह से निकाल लेंगे। हम हिलाते रहेंगे अदरक में, इस तरह से हिलाते हिलाते हम इसे पका लेंगे ताकि शुगर सिरप जिंजर के अंदर अच्छी तरह तक जाए। मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही हम इसे पकाएंगे। यहाँ पर हमारी शुगर सिरप गाढ़ी हो चुकी है, देख सकते हैं आप लोग। हम इस तरह से उठाकर इसे गिराएंगे तो देखिए किस तरह से इसमें एक तार बन रहा है। शुगर सिरप हमारा बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है अच्छी तरह से। हम हाथ से भी टेस्ट कर देखेंगे, इस तरह से इसमें तार आने लगा, यानी कि हमारा शुगर सिरप अच्छी तरह से गाढ़ा हो चुका है। अभी हम इसे फ्लेम को ऑफ कर देंगे। हम इसे जिंजर स्लाइस को शुगर में ही रखेंगे 12 घंटे, यानी कि ओवरनाइट हम इसे शुगर सिरप में रखेंगे। अभी हम इस दूसरे दिन देखते हैं किस तरह से शुगर कैंडी हमारी कम्प्लीटली अब्जॉर्ब कर लिया है शुगर सिरप को। इसका सिरप जो है एकदम से जम गया है। हम इसे निकालेंगे। इसके लिए हम इसे गैस पर रखेंगे, हमारे वेसल को गैस पर रखकर हम इसे अच्छी तरह से हिलाएंगे। ये मेल्ट होने लगेगा इस तरह से। शुगर सिरप मेल्ट हो चुका है, हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अभी हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे इस तरह से निकालकर एक छन्नी पर डालकर इसे फैला लेंगे। इस तरह से हम छन्नी पर सारे जिंजर कैंडीज़ को रख लेंगे अलग अलग कर। इस तरह से हम सारे कैंडी निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने सारे जिंजर कैंडीज़ को निकाल कर इस तरह से रख लिया। ये जो शुगर सिरप बचा है इसमें हम लेमन डालकर लेमन का शरबत, लेमन और जिंजर फ्लेवर का शरबत हम इसे बना ले सकते हैं। यहाँ पर हमारे सारे कैंडी अच्छी तरह से हमने इस छन्नी पर लगा दिए हैं। अभी हम इसे 2 से 3 घंटे इस तरह से छोड़ लेंगे ड्राई होने तक। 2 से 3 घंटे के बाद देख सकते हैं हम जिंजर कैंडी हमारी ड्राई हो चुकी है और बिल्कुल ये रेडी है। हम इस छन्नी से सारे कैंडीज़ को निकाल लेंगे, इस तरह से निकाल लेंगे। हम स्पून की मदद से भी इसे निकाल सकते हैं। हम इसे एयर टाइट कंटेनर में डालकर 6 महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। दोस्तों हमारे जिंजर कैंडी बनके तैयार हैं। ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी ये जिंजर कैंडी खाने में लगती हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी न्यू रेसिपी सबसे पहले देखने को मिले। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं फिर एक न्यू रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।